Good morning everyone and welcome to the class. We are doing the revision of the chapter legislature, and under this chapter we are doing the various instruments which are there with the legislature in order to control the executive. And we have discussed the reason why we need to control the executive, because the executive has immense power, and if there is no control, then it can turn dictator also. So there is need of controlling the executive, and the parliament is having the constitution has given actually so many instruments, so many tools through which the parliament can control the executive. The first is deliberation and discussion. We have discussed about it. Deliberations and discussion. Whatever discussion is done in the parliament when lawmaking process is going on, that is a kind of control over the executive. In this, the legislature get an opportunity to deliberate on the policy directions of the executive and the ways in which the policies are implemented. Everything is discussed and everything is debated in the legislature. Moreover, there are other instruments under this deliberation and discussion, like question hour. Question hour is held at the first hour of the every session. Then 0 hour is there, which is held just after the end of the question hour. And other than this, we have also discussed the question hour is very, very important and the most effective method of keeping control over the executive. And we have seen that the parliamentarians are also very active, and they have shown very great interest in this question hour. And maximum attendance is recorded during this time only. And we see that the questions aim at the main aim of the questions is to elicit information from the government, like the issues which are of public importance and the issues which are of public interest. On those issues, what is the government is going to do? All these informations are asked during the question hour, and by this the members get an opportunity to criticize the government, and they represent the problems of their constituencies also. We see that during this question hour, the discussion is so heated that many times the members raise their voice. Not only this, they walk to the well of the house, and many times they also walk out in protest also. So these are the way the question hour is conducted, and many times it is also said that this kind of activity, like if the legislators are walking in the well and they are walking out of the house, this is the loss of legislative time. But actually it is not completely correct to say, because we must remember that these actions are important political technique to gain concession from the government. Through these instrument, the various representative who are there to represent the people, actually they are able to gain concession from the government, and in this way they make the executive accountable. So it is very important instrument. And now we come to the second instrument, which is there to control the executive, that is approval and ratification of laws. Approval and ratification of laws.
This is also, we know, one of the most important function of parliament, that is approval and ratification of law. And parliament control is exercised through this power of ratification. We are aware that any bill can become law only with the approval of the parliament. Without the approval of the parliament, it is not possible for a bill to become act. And we know that a government which is ruling the country, it has the support of majority in the Lok Sabha, and in this way it will not find difficult to pass it from the Lok Sabha. There may be some problem in the Rajya Sabha, if because sometimes it happens ki whichever party is in rule, that may be lacking majority in the Rajya Sabha. Still, we find ki it is very easy to pass from the Lok Sabha, and in this way, there is no hurdle in the passing of the money bill. In the case of non-money bill, there may problem arise when the ruling party is lacking majority in the Rajya Sabha. But from Lok Sabha, it is very easy to get approval of the house. And we see that whenever there is any law is going to be, any bill is going to be passed, intense bargaining and negotiation take place among the members of the ruling party or coalition of parties. And even we see that the negotiation also goes on between the government and the opposition. And in this way, this law, approval of law is a very effective measure to control the executive. And we have such examples like in 1977, Janata Party government was there. The government has majority in Lok Sabha, but it was not in majority in Rajya Sabha. So at that time, what happened? It was difficult to pass law from both the houses, and the same thing happened in the year 2000 when NDA was in rule. At that time also, we find that NDA was having majority in the Lok Sabha, but it was lacking majority in the Lok Sabha. So in this situation, if this kind of situation is there, then the government is forced to make substantial concession to gain the approval of both the houses. This is the negotiation. This is the bargaining. If the government knows, everyone knows that the bill will not become a law if it is not passed by the Rajya Sabha. So in order to get it passed from the Rajya Sabha, the government has to make concession. The government has to accept the demands of the opposition. Whatever changes they want in the bill, the government has to make those changes, because it is not possible that government is not ready to accept the demands of the opposition which is there in the Rajya Sabha, and still it can get the bill passed. It is not possible. If it wants to pass the law, if it wants the bill to be passed, it must be passed from the Rajya Sabha also. And if the government is not having majority in the Rajya Sabha, then in that case the government has to give concession. The government has to accept the demands of the opposition party so that it can get passed. So this kind of ye hota hai, it happens, and this is the control of the legislature. Isi ko hum control kehte hain ki law jo ban raha hai wo sirf Lok Sabha ki majority se nahi ban sakta hai, to Rajya Sabha ki majority ke liye unko kuch concessions bhi karne padte hain. And this we can say ki the government is not ki only jo ruling party hai usi ke hisab se kaam chal raha hai. Okay, and there are examples when we find that many bills have been rejected. They could not become act, like the Lokpal bill. It failed enactment. Then in the similar way, prevention of terrorism bill in the year 2002, that was also rejected by the Rajya Sabha.
तो इट हैपन्स एंड दिस इज द वे ऑफ कंट्रोलिंग द एग्जीक्यूटिव. एंड नाउ वी कम टू द थर्ड मेजर और द थर्ड टूल टू कंट्रोल द एग्जीक्यूटिव एंड दैट इज फाइनेंशियल कंट्रोल. It is called financial control. So we see that financial resources are very much important for the government. The government is will not be able to implement the programs if it is not having the financial resources. It needs financial resources in order to implement the programs, and this is what we know. The government got all these resources through the budget. Budget is the most budget is the way through which the government gets approval for the finances. And we see that this preparation and presentation of budget is it's a constitutional obligation of the government. The government is obliged by the constitution to prepare the budget and to present the budget in order to get approval of the legislation. Isko budget present prepare karna hota hai, then it must be presented before the legislature, and the legislature must approve it. Then only the government will be able to spend the money, है ना. अदरवाइज द गवर्नमेंट कैन नॉट स्पेंड द मनी. तो ये जो एब्लिगेशन है, इसके कारण बिकॉज ऑफ दिस ऑब्लिगेशन द गवर्नमेंट कम्स अंडर द कंट्रोल ऑफ द लेजिस्लेचर. फाइनेंस पे कंट्रोल इट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट बिकॉज फाइनेंस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. एंड इफ जिसके कंट्रोल में फाइनेंस होता है, एक्चुअली वी कैन से वही रियल पावरफुल होता है. जिसके पास मनी का कंट्रोल होता है, वही रियल पावरफुल होता है. एंड इन दिस सिचुएशन वी फाइंड दैट द रियल कंट्रोल लाइज विद द लेजिस्लेचर, एंड दैट इज व्हाई द एग्जीक्यूटिव इज कंट्रोल्ड. दिस इज फाइनेंशियल कंट्रोल. एंड वी सी दैट द गवर्नमेंट हैज टू टेक अप्रूवल ऑफ द लेजिस्लेचर, एंड इट इज द लेजिस्लेचर इज फ्री to refuse the grant of resources to the government. The legislature can refuse, you know, it will not grant resources to the government. But actually, in actual practice, though the legislature has this power, it can refuse to grant. But in actual practice, we find that it seldom happens. It rarely happens. Why? Because we know that the government has the majority, the government has the support of the majority in the Lok Sabha, and in the matters of money, Lok Sabha is more powerful than the Rajya Sabha. So we see that Lok Sabha is there, which is more powerful in the matters of money, and we find that before granting money, the Lok Sabha can discuss the reason for which the government requires money. It is the power of the Lok Sabha. It can discuss why the money is required, how much money is required, and not only this, the Lok Sabha has also power to inquire into cases of misuse of funds. If the government has been granted some amount of money, and if this money is misused, then the Lok Sabha has the power to inquire into the case and how it will come out, how the House will come to know about this misuse of fund. The House will come to know about this misuse of fund on the basis of the report of the Controller and Auditor General and Public Accounts Committee. We have CAG, Controller and Auditor General. This Controller and Auditor General, it's opposed under the Constitution of India. इनका जो काम होता है, ये auditing का काम करते हैं. Whatever government is given approval to spend, जितना भी पैसा वो निकाल रही है और जितने वो खर्च कर रही है, उनके बीच में उनकी auditing होती है by this Controller and Auditor General. और अगर किसी भी तरह का misappropriation हुआ है, तो it comes out in this auditing.
And not only this, there is also Public Accounts Committee, PAC. This PAC, it's a committee of Lok Sabha. और ये जो कमिटी होती है ये फाइनेंशियल मैटर पे पूरा का पूरा कंट्रोल रखती है, और इसमें अपोजिशन के भी मेंबर्स होते हैं इस पब्लिक अकाउंट्स कमिटी में, और ये भी अपनी रिपोर्ट प्रिपेयर करती है. तो अगर किसी भी तरह का मिसयूज हो रहा है, फंड्स का मिसयूज गवर्नमेंट कर रही है, तो इट कम्स आउट. वी हैव सीन इन आर जो भी हमारा एक्सपीरियंस रहा है उसमें हमने इन चीज़ों को एक्सपीरियंस देखा है कि गवर्नमेंट, कई ऐसी गवर्नमेंट हुई जिसने फाइनेंशियल मिसअप्रोप्रिएशन किया, मिसयूज किया, और वो चीज़ें बाहर आ गई जिसको हम करप्शन के केसेस कहते हैं. और जब ये चीज़ें बाहर आती हैं तो फिर इन पर काफ़ी कुछ इंक्वायरी होता है. सबसे पहली जो सबसे पहला इम्पॉर्टेंट एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड द फर्स्ट कंट्रोल जो होता है, दैट इज़ फ्रॉम द लोकसभा ओनली. ओके, तो यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि जो लेजिस्लेटिव कंट्रोल देख रहे हैं, ये जो फाइनेंशियल कंट्रोल है फ्रॉम द लेजिस्लेचर, इट इज़ नॉट ओनली एम्ड एट फाइनेंशियल प्रॉपर्टी. इट्स नॉट कि सिर्फ ये फाइनेंशियल मैटर ही देखती है कि मतलब फाइनेंस का मिस अप्रोप्रिएशन तो नहीं हुआ है, जिस पर्पस से लिया गया उसी पर्पस में खर्च हुआ है, कहाँ पर कितना खर्च हुआ, ये सब कुछ ही नहीं देखती है. ये तो देखती ही है, बट इसके अलावे भी ये कुछ और देखती है. एंड व्हाट इज दैट? दैट इज, इट इज आल्सो कंसर्न अबाउट द पॉलिसीज ऑफ द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या है, जो बजट में वो अप्रूवल ले रही है वो किस पर्पस से ले रही है, उससे गवर्नमेंट की कौन सी पॉलिसी हमें पता चल रही है, क्या वो वेलफेयर ओरिएंटेड है या किस पर्पस से ले रही है. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर कि इट्स नॉट ओनली अबाउट फाइनेंशियल कैलकुलेशन, इट्स ऑल्सो अबाउट द पॉलिसीज ऑफ द गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या. और इस पर भी उसकी क्रिटिसाइज की जा सकती है. हो सकता है इट मे बी कि द गवर्नमेंट हैज नॉट मिस अप्रोप्रिएटेड द फंड, द गवर्नमेंट हैज नॉट मिस यूज द फंड, स्टिल द गवर्नमेंट विल बी क्रिटिसाइज, स्टिल द गवर्नमेंट मे बी क्रिटिसाइज इन द लेजिस्लेचर. वाई? बिकॉज ऑफ द पॉलिसी विच इज अडॉप्टेड बाई द गवर्नमेंट. ओके, तो जो पॉलिसी गवर्नमेंट अडॉप्ट कर रही है उसके बेसिस पे भी उसकी उसको कंट्रोल, ये उसकी पॉलिसीज का भी है कि जिस पर्पस से वो पैसे ले रही है वो पर्पस क्या है, है ना. तो इस तरह से हम देखते हैं कि फाइनेंशियल कंट्रोल जो है वो लेजिस्लेटिव कंट्रोल में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है. ओके, एंड नाउ वी विल सी. तो अंडर दिस हेडिंग फाइनेंशियल कंट्रोल यू हैव टू मेंशन अबाउट बजट एंड देन दिस कैग एंड पैक. ओके, और इसमें लास्ट हमारा यही होना है कि जो फाइनेंशियल सिर्फ कंट्रोल नहीं है, इट्स नॉट ओनली अबाउट फाइनेंशियल कैलकुलेशंस, इट्स ऑल्सो अबाउट द पॉलिसीज ऑफ द गवर्नमेंट. एंड नाउ वी कम टू द लास्ट एंड द मोस्ट इफेक्टिव एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंट्रोल, मोस्ट इम्पॉर्टेंट टूल ऑफ कंट्रोल, दैट इज नो कॉन्फिडेंस मोशन, फोर्थ. No confidence motion. अब ये no confidence motion, it is very important to understand because we were mentioning about this in the previous discussions also, and under the parliamentary form of government, this is a very important topic to understand. We see that we have this parliamentary form of government under which we find that the executive is a part of legislature, because we know that the party which gets majority in the Lok Sabha becomes the ruling party, and the party which gets the maximum votes in the party which gets
majority in the Lok Sabha, that party elect its leader, and that leader becomes the prime minister. So in this way, the legislature and executive are connected to each other in a parliamentary form of government. And now we see that there is another connection also regarding the vacancy removal. एक तो हमने देखा कि कैसे जो ministry हमारी form हो रही है, जो prime minister बन रहे हैं, वो किस तरह से executive से, जो legislature से जुड़े हुए हैं. And then we are discussing कि parliament से किस तरह से जुड़ा हुआ है हमारा executive regarding the tenure of the prime minister, we can say. क्योंकि जो भी रूलिंग पार्टी होती है वो तभी तक रूलिंग होती है जब तक कि उसको लोकसभा में मेजोरिटी का कॉन्फिडेंस मिला हुआ होता है. मतलब जब तक कि लोकसभा की मेजोरिटी गवर्नमेंट के साथ होती है तभी तक गवर्नमेंट जो है वो रहती है, अदरवाइज गवर्नमेंट विल फॉल डाउन. ओके, तो एज लॉन्ग एज द गवर्नमेंट हैज द सपोर्ट of its party or coalition of parties that have a majority in the Lok Sabha, the power of the house to dismiss the government is fictional. है ना, the house जो है वो government को dismiss नहीं कर सकती है अगर government के पास majority है. ठीक है, अब ये मेजोरिटी जो गवर्नमेंट के पास है वो उसको एक सिंगल पार्टी से भी मिल सकती है या फिर एक कोअलिशन से भी मिल सकती है. एज वी हैव डिस्कस्ड अबाउट इट कि अगर एक सिंगल पार्टी को नहीं मिल पाता है मेजोरिटी हाउस में आफ्टर द इलेक्शन, तो इन दैट सिचुएशन कोअलिशन गवर्नमेंट इज फॉर्म्ड इन विच वी फाइंड दैट मोर देन टू पार्टीज आर देयर. है ना, एक से ज्यादा पार्टी जो है वो साथ में है और वो मिलकर के गवर्नमेंट का फॉर्मेशन कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने साथ में मिलकर उनको मेजोरिटी वो मिल पा रही है. तो ये जो मेजोरिटी का जो कॉन्फिडेंस होता है दैट इज क्रूशियल फॉर द एग्जीक्यूटिव. एग्जीक्यूटिव तभी तक अपने पोस्ट पे रहेगी. एग्जीक्यूटिव का मतलब हम यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से समझ रहे हैं कि वो तभी तक अपने पोस्ट पे रहेंगे जब तक कि उनको लोकसभा में मेजोरिटी का कॉन्फिडेंस मिला हुआ है. ओके, तो यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट हमें ये समझना है कि सपोज जो हमारी गवर्नमेंट है उसमें वो फॉर्म्ड थी और लोकसभा में वो चल रही थी स्मूथली और उसको लोकसभा का के जो मेजॉरिटी है उनका सपोर्ट मिला हुआ था. लेकिन कुछ ऐसे सिचुएशंस हो सकते हैं, कुछ ऐसे कंडीशन हो सकती हैं जिसमें कि पार्टी से, जो पार्टी बनी हुई है, सपोज करो पार्टी ए की गवर्नमेंट है और पार्टी ए के पास 300 सीट्स हैं जो कि मेजॉरिटी के मार्क से ऊपर है और ये हमारी रूलिंग पार्टी है. दिस इज आवर रूलिंग पार्टी. नाउ व्हाट हैपेंस बिकॉज ऑफ एनी मैटर, एनी पॉलिटिकल मैटर, ऐसा हो सकता है कि इस 300 में से सपोज कि 100 लोग ने छोड़ दिया पार्टी को, निकल गए वो पार्टी से बाहर. ओके, ये जो एक एक फैक्शन बन गया, एक ग्रुप बन गया जिसने पार्टी छोड़ के जिन्होंने वापस हट गए, पार्टी से बाहर हो गए, इस पार्टी से, पार्टी ए हट से छोड़ करके इन्होंने एक अपनी नई पार्टी बना ली, पार्टी बी. तो इन दिस सिचुएशन पार्टी ए के पास जो सीट बचेंगी वो कितनी हो जाएंगी, 300 - 100 यानी कि 200 एंड दिस 200 विल बी बिलो द मेजोरिटी मार्क. तो अब क्या होगा, ये मेजोरिटी मार्क के नीचे आ गए तो अब क्या होगा कि ये जो पार्टी ए है विल नॉट रिमेन इन पावर क्योंकि इसके पास 200 लोगों का ही सपोर्ट है, 300 का सपोर्ट अब नहीं रह गया. तो ऐसे केस में क्या होगी कि इसके अगेंस्ट इस पार्टी या तो वो खुद ही रिजाइन कर देगी या फिर वो इसके अगेंस्ट जो अपोजिशन वाले हैं वो लाएंगे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस. इट मीन्स कि ये लेजिस्लेचर जो है ये कहेगी कि जो लोकसभा जो है वो कहेगी कि लोकसभा के जो मेजॉरिटी ऑफ द मेंबर्स हैं दे आर नॉट हैविंग कॉन्फिडेंस इन दिस गवर्नमेंट. जो अभी हमारी रूलिंग पार्टी है उस रूलिंग पार्टी में हमारा कॉन्फिडेंस नहीं रह गया है, हमारा मतलब मेजॉरिटी का, लोकसभा में जो मेजॉरिटी है वो इनका कॉन्फिडेंस जो है वो नहीं रह गया है पार्टी ए में और उस पर वोटिंग होगी. और अगर इस वोटिंग में उनको 273 मिल जाते हैं, 272 मिल जाते हैं वोट्स यस में कि यस दे आर नॉट हैविंग कॉन्फिडेंस
ठीक है, तो वैसे केस में हम क्या कहेंगे कि वो पार्टी, वो जो सरकार है वो गिर जाएगी। 272 लोग अगर कह दिए कि यस दे आर नॉट हैविंग कॉन्फिडेंस इन द गवर्नमेंट ऑफ द पार्टी ए, देन द पार्टी ए विल नॉट रिमेन इन पावर। दिस इज वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, कि मेजॉरिटी जो कह देगी कि उनको कॉन्फिडेंस नहीं है तो गवर्नमेंट गिर जाएगी। इसी में एक और चीज़ होती है जिसको हम वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कहते हैं। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस किसने लाया? ये लाया ऑपोजिशन पार्टी ने। अपोजिशन पार्टी को ये पता चल गया है कि जो गवर्नमेंट है वो अब मेजोरिटी में नहीं रह गई है, तो उसने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला दिया। और अगर उसको 272 लोग यस कह दिया तो इसका मतलब कि वो सरकार गई। अब दूसरा सिचुएशन हम डिस्कस कर रहे हैं जिसको हम कह रहे हैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। और ये जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है, ये जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है, ये कौन लाता है? ये लाएगी रूलिंग पार्टी। जो रूलिंग पार्टी है दिस रूलिंग पार्टी विल ब्रिंग वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। कि इस अगर इस तरह की कोई सिचुएशन हो रही है कि उसके मेजॉरिटी पे सवाल उठ रहा है, तो वो क्या करेगी? वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लाएगी ये देखने के लिए कि उसके पास 273 लोगों का सपोर्ट है या नहीं। अगर यहाँ पर 272 लोगों का सपोर्ट है या नहीं, अगर 272 लोगों ने कह दिया कि यस दे आर हैविंग कॉन्फिडेंस इन द गवर्नमेंट ऑफ पार्टी ए, देन वो रिमेन करेगी पार्टी पावर में। तो दिस इज द वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। और इसी के साथ जुड़ा हुआ है हमारा एक और टर्म जिसको हम कहेंगे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। हमने ये सारी चीजें पढ़ी हैं बट स्कैटर्ड पढ़ा है, अलग अलग पढ़ा है। तो ये चीजों को अगर एक साथ जोड़ के देख लें तो दैट विल बी इजी टू अंडरस्टैंड फॉर यू। यहाँ पर कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का ये मतलब होता है कि द होल जो कैबिनेट होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होती है विथ द प्राइम मिनिस्टर, इज कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टुवर्ड्स द लोकसभा। ठीक है, तो ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब यही है कि जो पूरी की पूरी मिनिस्ट्री होती है वो एक यूनिट की तरह काम करती है। और इस तरह में अगर एक मिनिस्टर के अगेंस्ट भी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ जाता है, इफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस इज पास्ड अगेंस्ट अ सिंगल मिनिस्टर ऑल्सो, देन द होल मिनिस्ट्री विल फॉल, प्राइम मिनिस्टर विल हैव टू रिजाइन। तो ये होती है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का रिलेशन। अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस एक सिंगल मिनिस्टर के अगेंस्ट भी पास हो गया तो पूरी मिनिस्ट्री जो है वो फेल कर जाती है, खत्म हो जाती है प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ। तो इस तरह से ये हमारा अगर हम देखें तो दिस इज द मोस्ट इफेक्टिव वे ऑफ कंट्रोलिंग द एग्जीक्यूटिव। और इस तरह के कई एग्जाम्पल हमें मिले। बिफोर 1989 ऐसा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मैटर जो है वो नहीं आया था, क्योंकि अगर हम शुरू से हमारे इलेक्शंस के जो रिजल्ट्स थे उसको हम देखते हैं, उस पर हम ऑब्जर्व करते हैं, तो कांग्रेस जो थी वो हमेशा विनिंग सिचुएशन में रहती थी और 300 से ज़्यादा ही सीट्स मिले इसको पहले तीनों इलेक्शन में। चौथे पांचवे इलेक्शन में भी इसकी कंडीशन अच्छी रही। 1977 में जो इलेक्शन होता है उसमें कांग्रेस जो है वो गवर्नमेंट नहीं बना पाती है और फिर जनता पार्टी की गवर्नमेंट बनती है, जो कि अपने 5 साल पूरे नहीं कर पाती है, क्योंकि यही प्रॉब्लम आती है जिस तरह के भी हमने सिचुएशन देखी कि 300 एमएलए थे, फिर 100 हट गए, तो फिर वो माइनॉरिटी में आ गई गवर्नमेंट। तो इस तरह के सिचुएशंस होते हैं। लेकिन फिर 1980 से फिर से कांग्रेस जो है वो अपना होल्ड बना लेती है। 84 में भी कांग्रेस को मेजोरिटी मिल जाती है, लेकिन 1989 जो पीरियड ईयर है दैट इज वेरी क्रूशियल, क्योंकि उस समय से हम देखते हैं कि हमारे कंट्री में किसी सिंगल पार्टी को मेजोरिटी मिलने का जो कंडीशन है वो बंद हो जाता है। और उसके बाद कई बार ऐसे सिचुएशंस हुए जबकि जो गवर्नमेंट थी उसको रिजाइन करना पड़ा, क्योंकि उसके पास कॉन्फिडेंस नहीं था हाउस का। हाउस का कॉन्फिडेंस नहीं होने का मतलब मेजोरिटी का सपोर्ट नहीं होना।
ठीक है। तो 1989 के बाद ऐसे कई सिचुएशन हुए जब गवर्नमेंट को रिजाइन करना पड़ा बिकॉज इट वॉज नॉट हैविंग द कॉन्फिडेंस ऑफ द हाउस। ओके, तो इसमें हम क्या देखते हैं कि गवर्नमेंट लॉस्ट हो गई, गवर्नमेंट गिर गई क्योंकि उसके पास कॉन्फिडेंस नहीं था। और सपोर्ट जो सपोज अगर कोलिशन में ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है क्योंकि 89 के बाद से हमारे कंट्री में ज़्यादातर कोलिशन गवर्नमेंट्स ही बने और कोलिशन में ये प्रॉब्लम आती है कि दो पार्टी या दो से ज़्यादा पार्टी मिलकर के गवर्नमेंट बना रही है, किसी भी ऐसे इशू पे कोई एक पार्टी जो है वो उससे अलग हो गई क्योंकि उसका वो अपोजिशन हो गया। आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस भी हो सकते हैं, कई बार पावर का लस्ट होता है, पोस्ट के लिए इस तरह की चीज़ें होती हैं कि जिससे जो सपोर्ट कर रहे थे, जिनसे मिलकर कोलिशन बना था, वो अपना सपोर्ट देना बंद कर देते हैं और वैसे कंडीशन में जो है गवर्नमेंट फॉल कर जाती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इफेक्टिव कंट्रोल है ऑन द एग्जीक्यूटिव। सो वी विल डिस्कस द मैटर इन द नेक्स्ट क्लास।